मौसम विभाग ने 25 से 28 अक्टूबर तक आधे मध्य प्रदेश में आंधी, बारिश और गरज चमक का अलर्ट जारी किया है। शनिवार यानी 25 अक्टूबर को भोपाल, इंदौर, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी, खरगोन, शाजापुर, देवास, खंडवा, बुरहानपुर, सीहोर, हरदा, रायसेन, नर्मदापुरम, बैतूल, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, पंढुरना, जबलपुर, सिवनी, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला और बालाघाट में बूंदाबांदी हो सकती है। 26, 27 और 28 अक्टूबर को भोपाल, इंदौर, उज्जैन और नर्मदापुरम संभाग के जिलों में हल्की बारिश की संभावना है।